डियर स्टूडेंट्स एंड मेरे दोस्तों, आज आपको एमपी के लगभग 19 वाटरफॉल, इम्पोर्टेंट वाटरफॉल हम कराने जा रहे हैं आप। एंड आई विल ट्राई टू मेक यू टू रिमेंबर द डिस्ट्रिक्ट वाइज which will be helpful for your MPPSC, UPSC and other state services including I said that other lower exams. Okay, so हम लोग पहला देखने जा रहे हैं. Yes, the I said शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट. हेलो फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, आज मैं आपको एमपी के लगभग 19 वाटरफॉल याद कराने जा रहा हूं, जो कि MPPSC, UPSC and other state service examination including other lower examination it will be highly helpful. और चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं याद करने के लिए. डिस्ट्रिक्ट वाइज इंफॉर्मेशन ऑफ वाटरफॉल्स, हाउ मेनी? 19 वाटरफॉल्स. और इसके लिए मैं कंप्लीट आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज पिक्चराइजेशन और स्टोरी दूंगा, जिससे कि आप याद कर सकें. और एक दो बार जरूर वीडियोस को दोबारा बार बार देखने की कोशिश करिएगा. जितने भी मेरी वीडियोस हैं तो उसमें आपको क्या रहेगा, याद आता चला जाएगा और ताउम्र लगभग आप याद रखने की चांसेस बढ़ सकते हैं. सो पहला है आपका आई सेड दैट शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट. और शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में हम लोग 3 वाटरफॉल देखते हैं. फर्स्ट वाटरफॉल आई सेड दैट पावा, सुल्तानगढ़ एंड भूरा खून. सो हमने क्या बोला? पावा, सुल्तानगढ़, भूरा खून. कौन कौन सा बोला? पावा, सुल्तानगढ़, भूरा खून. कौन कौन सा बोला? पावा. तो यदि शिव जी का जहां पाव पड़ जाए वो सुल्तान बन जाएगा. शिव जी का यदि पाव पड़ जाए तो वो क्या बन जाएगा? सुल्तान बन जाएगा. आई थिंक यू कैन रिमेंबर. यस. और यदि शिव जी गुस्सा हो जाए तो वहां पूरा खून खून हो जाएगा, भूरा खून. सो शिव जी का यदि पाव पड़ जाए तो जहां वो क्या बन जाएगा? सुल्तान. अदरवाइज पूरा गुस्से में आ गए तो पूरा खून खून कर देंगे, भूरा खून. सो विच आर द 3 इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स ऑफ Shivpuri district? I said that. I said first. Yes, tell me. Pawa, Sultangarh, Pawa, Sultangarh, Bhura, Khon. Can you remember now? Pawa, Sultangarh, Bhura, Khon. Yes. Pawa, Sultangarh, Bhura, Khon. Is it clear? So now we are going to see in the Bhind district. कौन सा? भिंड. आपको 1919 जलियांवाला बाग मूवी देखा होगा, स्टोरी पढ़ी होगी, हिस्ट्री पढ़ा होगा. लोगों ने अपने जान बचाने के लिए जब जनरल डायर ने गोली मार रहा था तो एवरीबडी स्टार्टेड फॉलिंग इनटू द वेल. कुआं में गिरने लगे थे. दे स्टार्टेड फॉलिंग इनटू द, अपने जान बचाने के लिए. तो भीड़ क्या कर रही थी? संग संग कुएं में गिर रही थी. भिंड डिस्ट्रिक्ट में और थोड़ा सा दतिया बॉर्डर पे भी. भिंड डिस्ट्रिक्ट में क्या है? संग संग सब लोग कुएं में कूद रहे हैं. सो भिंड डिस्ट्रिक्ट में कौन सा ट्राइब है? यस टेल मी. सनकुआ. कौन सा ट्राइब? विच ट्राइब वी हैव? सनकुआ. यस. भिंड किस में गिर रही है? भीड़ में. और दोबारा जा रहा हूं पीछे. शिवपुरी में शिव जी का जहां पाव पड़ जाएगा सुल्तान बन जाएगा, और गुस्से आ गए तो क्या करते हैं? पूरा खून. तो पावा, सुल्तानगढ़ एंड बुरा खून. और भिंड संग संग कुआं में कूद रहे हैं. पिक्चर बनना चाहिए. द नेक्स्ट वन आई सेड आपको छतरपुर में खजुराहो. खजुराहो में आप भी जानते हैं पूरे इरोटिक सीन्स है. बहुत अच्छा आपको आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट यू कैन बी एबल टू सी, एंड देयर स्कल्पचर भी आप देख सकते हैं वहां पर. तो यदि आप खजुराहो जाते हैं और हस्बैंड वाइफ हैं और भविष्य में हस्बैंड वाइफ बनते हैं, तो आई सेड वहां पर गाथा लिख देंगे. आप खजुराहो में गाथा लिख देंगे, कहानी एक लिख देंगे. यदि वहां रेन गिरेगा, रेन इज फॉलिंग, क्षमा छम छम, ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड दैट. हमने क्या बोला? मेन मोटो माई इज व्हाट मेकिंग टू रिमेंबर, हंसे और याद कर सके. कि आई सेड दैट खजुराहो में गाथा लिखा जब वहां पर रेन हुआ. तो विच आर द 2 वाटरफॉल्स? आई सेड दैट गाथा रेने. गाथा रेने. अंडरस्टूड इट? इज इट क्लियर? और पन्ना बगल में हम लोग देखने जा रहे हैं. पन्ना. पन्ना क्या? पन्ना PNNA, पन्ना PNDAV, पांडव. इसलिए वहां से पांडव वाटरफॉल. विच वाटरफॉल? आई सेड दैट पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर में ही है. इट इज इन पांडव. अंडरस्टूड इट? कैन यू रिमेंबर? नाउ we are going to see in the Rewa district. Rewa में I said that Bahuti. Which waterfall it is there? Bahuti, Cuti, Chachai.
Purva. Bahuti, cutie, chachai, and then I said that Purva. You can remember and you can see here it is. What I said that Bahuti. Which one I said that? Bahuti. Let me make it picture to be clear. I said Bahuti, cutie, chachai. Bahuti, cutie, चचाई एंड इट इज व्हाट आई सेड दैट पूर्वा. तो हमने बोला पूरब में हमने बोला आप सपोज करिए कि आप किसी के घर गए हैं, एक बच्चे हैं, बचपन की याद भी कर सकते हैं, मम्मी पापा चाचा के घर छोड़ देते हैं, तो वहां पर आपको बहुत अच्छे से खिलाया पिलाया जाता है और नहीं खाते हैं तो खिलाना जरूर जरूर जबरदस्ती खिलाते हैं बेटा, नहीं तो आप मम्मी पापा को जाकर बोल सकते हो कि हमें खिलाया नहीं गया. बच्चों का कोई पता नहीं होता है व्हाट द वर्ड्स दे कैन से, व्हाट द सेंटेंसेस दे कैन से एट एनी टाइम. तो आपको हमने रवा का हलवा, रीवा मीन्स रवा, सूजी, तो रवा का हलवा बहुत ही कूट कूट के चाचा एंड चाची ने खिलाया. बहुत ही क्यूटी चचाई, कैन यू रिमेम्बर? बहुत ही क्यूटी, बहुत ही कूट कूट कर चाचा चाची ने खिलाया और साथ में पूड़ी भी खिलाया. क्या खिलाया? पूड़ी भी खिलाया. कैन यू रिमेम्बर इन योर माइंड? आई सेड दैट रेवा, रवा का हलवा किसने खिलाया? यस, चाचा चाची. आपको पता है कूट कूट के बहुत ही खिलाया, बहुत ही. यस, क्यूटी एंड व्हाट आई सेड दैट चाचा एंड चाची, चाचा एंड चाची. कब खिलाया? आई सेड दैट किसके साथ खिलाया? पूड़ी के साथ खिलाया. एंड यू नो दैट बहुत ही द हाईएस्ट वाटरफॉल एंड चचाई इज द सेकंड हाईएस्ट वाटरफॉल ऑफ एमपी. अंडरस्टूड? लेकिन कुछ बुक्स में चचाई इज द नंबर वन, बट यू कैन चेक इट ऑन द गूगल एंड देन अकॉर्डिंगली यू कैन कंफर्म योरसेल्फ. बट अकॉर्डिंग टू मी इट इज बहुती एंड गूगल इज आल्सो मेंशनिंग अबाउट द सेम. तो बहुती is the highest waterfall and Chachai is the second highest waterfall. Clear? तो बहुती, क्यूटी, चचाई, पूर्वा. Now coming to, I said that Anuppur district and Anuppur में शंभू धारा. Which one I am saying? It is, which waterfall is there? Shambhu Dhara waterfall, and here it is, the nearby it is, I said it is Kapil Dhara. अंडरस्टूड? अब इसे कौन से डिस्ट्रिक्ट में हमने बताया? अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में. शंभू धारा एंड विच वन? कपिल धारा. शंभू धारा एंड कपिल धारा. तो आप जस्ट सोचे कि एक शंभू है, एक लड़का है जो कपिल धारा वाटरफॉल जो कि नर्मदा पर ही है, यहां पर वो अपना तप कर रहा है. शंभू कपिल धारा वाटरफॉल पे तप कर रहा है. उसको कौन आके डिस्टर्ब की? अनु. कौन लड़की? अनु. सो अनूपपुर अगेन शंभू कपिल धारा पर क्या कर रहा है? मेडिटेशन एंड तप कर रहा है. एंड इट हैज बीन डिस्टर्ब बाय अनु. सो अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में शंभू धारा. पिक्चर जरूर बनाइएगा. शंभू धारा, शंभू नाम का, यस, शंकर भी शंभू जी है, शंभू का ही मेडिटेशन चल रहा है. शंभू धारा, कपिल धारा. अंडरस्टूड इट? So which are the waterfall till now we have seen? Let us revise fast. Shivpuri district we have, I said that Pawa, Sultangarh and Bhura Khan. यदि शिव जी का पाव कहीं पड़ गया तो वो सुल्तान बन जाएगा. गुस्सा में आ गए तो दैट विल बी, आई सेड दैट, पूरा खून हो जाएगा. भीड़ में जलियांवाला बाग भीड़ में क्या कर रही है? संग संग कुएं में कर रही है, सन कुआं. एंड देन खजुराहो हमने छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में बोला कि वहां पर यदि आप जाएंगे तो हस्बैंड वाइफ के साथ या भविष्य में जाएं या गए हो तो आप वहां पर गाथा लिख सकते हैं रेन में. तो जब रेन आएगी तो गाथा रेने. और पन्ना डिस्ट्रिक्ट में, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व में, आई सेड पांडव. और रीवा डिस्ट्रिक्ट, रवा खिला रहे हैं आपको बहुत ही कूट कूट कर. चाचा चाची, बहुत ही क्यूटी, चाचा चचाई एंड पूरी खिला रही है पूर्वा. सो वी कैन बहुत ही द हाईएस्ट वाटरफॉल एंड द सेकंड हाईएस्ट वाटरफॉल इज चचाई. उसके बाद हम लोग आ गए अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट एंड इन अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट वी हैव बीन एबल टू सी, आई सेड दैट, शंभू धारा एंड कपिल धारा. तो शंभू जी कपिल धारा पर क्या मेडिटेशन कर रहे हैं? डिस्टर्ब किया अनु ने अनूपपुर. एंड उसके बाद आप देख सकते हैं, यस, धुआंधार, धुआंधर, DHUANDHAR, धुआंधर. यहाँ पे जी लिखा हुआ गलत है स्पेलिंग, DHUANDHAR, धुआंधर वाटरफॉल. यस, ये जबलपुर में नर्मदा रिवर पे, यहीं पे बड़ा बेड़ा घाट है और ये आप जनरली लोगों को थोड़ा बहुत याद भी रहता है. धुआंधर वाटरफॉल कहाँ पर है? जबलपुर. जबरदस्त धुआं, हमने क्या बोला? जबरदस्त धुआं. अंडरस्टूड इट? निकल रहा है जब वाटरफॉल गिर रहा है. जबरदस्त, जबलपुर, जबरदस्त.
एंड देयर आफ्टर इट इज आई सेड छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में आप जाकर देखेंगे तो छीनने के लिए सब लोग रेडी हैं, सभी लोग तत्पर लगे हुए हैं कि धन मुझे चाहिए, धन को उड़ा लो यहां से, धनोरा, हमने धन ले लेना है, छीनने के लिए रेडी हैं धन. छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट हैज विच वन आई सेड दैट, धनोरा waterfall, which I said that Dhanora waterfall. Can you remember? Yes. And उसके बाद बैतूल डिस्ट्रिक्ट की ओर चलते हैं, वहां पे there are the two waterfalls as you can see. रजत प्रताप, हमने बोला वहां पर एक राजा है जो बहुत राजत प्रताप हैं, बहुत प्रताप ही हैं, बहुत ताकतवर हैं, दे आर वेरी स्ट्रॉन्गर इनफ एंड ही इज वेरी स्ट्रॉन्ग इनफ एंड ये जो है 20 रोटी खाते हैं. बी, विच वाटरफॉल आई सेड दैट, बी, रजत प्रताप वाटरफॉल. और वो पेटू है, क्या है, राजा प्रताप 20 रोटी खाते हैं, पेटू है, बैतूल डिस्ट्रिक्ट, पेटू, बैतूल, आई ऑलवेज से बैतूल एज अ पेटू. आई सेड दैट रजत प्रताप कितनी रोटी खाते हैं, राजा प्रताप 20 रोटी, तो और पेटू बन जाते हैं बैतूल डिस्ट्रिक्ट. कैन यू रिमेंबर इजली? सो I said another one, it is the Indore, or Indore में there is a 2 waterfalls and that we can be able to see Patalpani and Tincha. Patalpani and Tincha. इंदौर को मैं हमेशा दौड़ बोलता हूँ, दौड़ो. तो मैंने जब मैं किसी के यहाँ भोज पर गया गाने के लिए गांव पे, तो वहां पर पत्तल में लोग खाना खाते हैं, पानी बगल में ही रहता है. तो मैंने बोला भाई 3 पत्तल और पानी लेकर आ, जल्दी जा, पत्तल और पानी 3 ला. 3 दोस्त गए थे, तो हमने बोला दौड़ के, इंदौर दौड़ के पत्तल और पानी 3 लेकर आ, पत्तल और पानी 3 चा. So this is I said the waterfall of Indore. So which are the waterfalls? I said that first once we'll have to revise, and these waterfalls are I said that in शिवपुरी, शिव भगवान क्या हो गए थे, जहां पाव पड़ जाएगा उसको सुल्तान बना देंगे, अदरवाइज गुस्सा आ गया पूरा खून कर देंगे, भूरा खून. एंड भीड़ क्या हो रही है, संग संग कुआं में गिर रही है, भिंड डिस्ट्रिक्ट एंड दतिया के बॉर्डर पर सन कुआं. एंड देन खजुराहो में लोग गाथा लिख रहे हैं, रेन में रेने, गाथा एंड रेने. एंड पांडव इट इज आई सेड पन्ना. एंड आई सेड रेवा डिस्ट्रिक्ट, रेवा खिला रहे हैं बहुत ही कुट कुट कर चाचा और चाची, और पूरी भी. एंड बहुत ही द हाईएस्ट वाटरफॉल, एंड आई सेड दैट चाचा इज द सेकंड हाईएस्ट. एंड देन हमने बोला अनूपपुर, अनूप ने डिस्टर्ब कर दिया शंभू को कपिल धारा पे, वाटरफॉल पे जो मेडिटेशन कर रहे थे, शंभू धारा एंड कपिल धारा. एंड जबरदस्त धुआं गिरता है वाटरफॉल का जबलपुर में, धुआंधार. एंड लोग छीन छीन कर क्या कर रहे हैं, धन लेना चाहते हैं, धनोरा. और पेटू कौन है, राजा, 20 रोटी खाकर पेटू बन गया, रजत प्रताप एंड बी. और दौड़ के पत्तल पानी 3 लेकर आओ, एंड कितने, 3 पत्तल पानी, दौड़ के इंदौर एंड पत्तल पानी एंड 3 चा. So this way you can be able to remember the, I said the waterfalls, and which is the highest, I said Bahuti, and the second highest Chachai. I think आप लोगों ने enjoy किया होगा. यदि पसंद आया होगा, इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें अभी भी, एंड शेयर इट टू मैनी सोशल साइट्स, एंड यू कैन आई सेड दैट मेक अदर्स टू सब्सक्राइब इट. अनदर वन आई सेड दैट यदि आपको कोई और कमेंट्स हैं, कुछ और वीडियोस आपको चाहिए डिफरेंट टॉपिक्स पे, सो प्लीज कीप ऑन कमेंटिंग अस. आई वुड लाइक टू लिसन अबाउट योर कमेंट्स. ओके, सो थैंक यू.